नमस्कार ओडिशा मु मनोज योग शिक्षक रोग पई योग कार्यक्रम को स्वागत करुछि। आज आमे घुंगुड़ी पाई की योगाभ्यास करिबा। साधारणतः वयस्क लोक मानक ठारे घुंगुड़ी मारिबा देखा जाए, ता सहित किछि पिला माने भी घुंगुड़ी मारନ୍ତି। सो वयस्क लोक साधारणतः जदि जनकर उच्च रक्तचाप अछि बा मेदबहुलता अच्छी ताले से लोक मानक ठारे अधिकरु अधिक घुंगुड़ी मारिबा देखा जाए। तेणु आमको प्रथम मेदबहुलता केमती कमा जिवो तापर आमे अधिक फोकस करिबा, ता सहित किछि प्राणायाम रो अभ्यास करिबा। पिला मानकु मध्य बेले बेले घुंगुड़ी रो मारिबार देखा जाइछि। तार कारण होछि जदि आपणकर थ्रोट रे जदि टॉन्सिल हेछि, टॉन्सिल बढ़ीगले मध्य छोट पिला मानकर घुंगुड़ी देखा जाए। ताले थ्रोट रे जो गलार मांसपेशी संकीर्ण हो जाए ताले श्वास वायु जतले आपणी नियंती सेटा धक्का बाजे बा धक्का खाए, जा फल ये घुंगुड़ीर उत्पन्न होता है। सो गलार जदि अधिक मांस गुड़ाक बा चर्बी गुड़ाक अधिक हो गला ताले ये श्वास वायु धक्का खाई था। तो आम ए से किसी योगाभ्यास करवा। मो सहित अच्छा रोजालिन। एबे आमे पिठी माड़ी करी शोइजिबा। दुई गोड़ एकाठी रखिबा, दुई हाथ जंघ को लगी रहिबो, श्वास प्रश्वास साधारण रखिबा। एबे आमे पाद चक्र आसन अभ्यास करिबा। डाहाण गोड़ ऊपर को उठाइबा, श्वास नहीं डाहाण गोड़ ऊपर को उठाइबा। पे धीरे धीरे गोटे बड़ चक्र करिबा, जत्ते बड़ चक्र आपण करि परिबे। आंठू सीधा रखिबा। एई भली 5 थर अभ्यास करिबा। एई भली 5 थर करि सरला परे एंटी क्लॉकवाइज 5 थर अभ्यास करिबा। पाद चक्र आसन, यही आसन द्वारा आपणकर गोड़े रक्त संचालन भल भाव होता है एवं श्रोणी अंचल अधिक रु अधिक कौन फैट रिड्यूस होता है बा मेद रिड्यूस होता है। एबे बाम गोड़े करिबा 5 थर। श्वास नहीं ऊपर को एवं श्वास छाड़ी तल को ये 5 थर घूर्णन करिबा। जेते बड़ वृत्त करि परिबा। 5 थर परे पुणी विपरीत दिशा रे 5 थर करिबा। करिबा समय अनुभव करिबा निजर श्रोणी अंचल को। आंठू सीधा रखिबा। एबे दुई हाथ अंटा तले रखिबा। जदि आपणकर पिठी पीड़ा रोची बा अधिक समय ये आसनटी करि पारुनाहांती ताहले दुई हाथ अंटा तले रखिबा। एबे दुई गोड़ को ऊपर को उठाइबा, श्वास नबा एवं श्वास छाड़ी तल को वृत्त आकार रे घुराइबा। पाद चक्र आसन, यही आसन द्वारा उदरीय मांसपेशी जहाँ मोटापा बा चर्बी अधिक थाए धीरे धीरे एगुड़िक कमी जाए और मेदबहुलता ह्रास हुए। 5 थर करिबा, पुणी विपरीत दिशा रे 5 थर करिबा। प्रत्येक दिन ये अभ्यास करिबा द्वारा पेटरू मांस अधिक फैट रिड्यूस होता है एवं घुंगुड़ी पाई मध्य कंट्रोल पाई की साहाय्य करिथाए। एबे आमे करिबा पाद संचालन आसन बा साइक्लिंग। दुई गोड़ को नितंब आड़ को बंके आनिबा। दुई गोड़ को नितंब आड़ को बंके आनिबा। जदि डाहाण गोड़ ऊपर को हब ताले बाम गोड़ तल को, जमती आप साइकिल चलाते। पाद संचालन आसन
धीरे धीरे करिबा किंतु याकू कंटिन्यूअसली करिबार अछि 10 थर आगु को एवं 10 थर पछु को पाद संचालन आसन यही आसन द्वारा मध्य गोड़े रक्त संचालन भल भाव होता है श्रोणी अंचल एवं उदर अंचल चर्बी कमी थाए एवं घुंगुड़ी पाई कि यह मध्य एक सहायक अभ्यास अटे जाफल आपण घुंगुड़ी को कंट्रोल करि पारिबे। एबे यार प्रकारांतर अभ्यास करिबा दुई गड़ एकाठी एवं दुई आंठू एकाठी रखिबा श्वास नबा ऊपर को एवं श्वास छाड़ी तल को पाद संचालन करिबा एही क्रम रे 10 थर एवं विपरीत दिशार मध्य 10 थर करिबा। एही अभ्यास द्वारा श्रोणी अंचल एवं उदरीय मांसपेशी रो जहाँ चर्बी अधिक थाए ताहा रिड्यूस होता है और रक्त संचालन भल भाव होता है अधिक रु अधिक ऑक्सीजन अम्लजान शरीर को मिलता है। एबे आमे चतुर्थ आसन करिबा नौका आसन अब बोट पोज ठीक से भाई पिठी माड़ी करी शोई जिबा दुई हाथ दुई पार्श्व रहिबो दुई गड़ एकाठी श्वास नहीं धीरे धीरे ऊपर को उठिबा दुई गोड़ दुई हाथ एवं शरीर उपरी भाग 40 डिग्री पर्यंत उठेबा संपूर्ण एकाग्रता पेटर मांसपेशी उपरे बा उदरीय मांसपेशी उपरे रखिबा एवं श्वास छाड़ी धीरे धीरे तल को आसीबा एई भली आउ 3 थर अभ्यास करिबा श्वास नबा धीरे धीरे ऊपर को उठिबा एही आसन द्वारा पेटरे थिबा चर्बी गुड़िक धीरे धीरे ह्रास पाई थाए एवं घुंगुड़ी पाई बहुत उपकारी होता है एवं गलार मांसपेशी मध्य धीरे धीरे मसाजिंग इफेक्ट पाई थाए जाफल घुंगुड़ी पाई कि यह उपकार अधिक रु अधिक मिलता है। एबे धीरे धीरे आमे उठी बसिबा सो आज एतिकी आसंता काली आउ किछि नुआ आसन एवं प्राणायाम सहित पुणी आमे देखा हबो। नमस्कार।